फिर भी यार दे देते हैं। ओके बोलेरो आया। ओके सो है व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आज के नए ब्लॉग में। मेरा नाम है पसंद, इसी बात पे एक लाइक ठोक दो और मेरे चैनल में स्वागत है आप सभी का। ये बाबूराव का स्टाइल है। तो बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ। तो अभी भाई डेली का मिशन क्या है अपना, जो जब भी ब्लॉग आएंगे तो थोड़ा सा राइड में जाएंगे बाहर को। अरे कहना क्या चाहते हो? तो बाहर पे जाने के लिए जाने से पहले मुझे करवाना पड़ेगा मेरी गाड़ी का हॉर्न चेंज। ये हॉर्न देख रहे हो ना गाइस, तो ये यार यहाँ से टूट गया है। और ये देखो यार पीछे से भी एक बार देखो इसको, ये देखो इसका ये टूट गया है। तो हालांकि क्या हुआ था मैं आप लोगों को बताता हूँ। अबे साले तो यहाँ से मैं रोड से जा रहा था, तो दाई साइड में मैं उतरूँगा एक रास्ते पे, एक गली में जाऊँगा। तो सामने ट्रक थे, तो ट्रक को पार करने गया तो ट्रक को पार कर दिया। और यहाँ से एक स्कूटी वाला अंकल आए और सीधा यहाँ पर कैसे लगा स्कूटी से तो टूट गया। तो ऐसे टूटा है, इसकी कहानी बोल दिया। अभी इसको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये हॉर्न है ज़्यादा लाउड, इससे मुझे भी थोड़ी दिक्कत होती है। तो हॉर्न गली गली में ज़्यादा नहीं मार सकते, इसलिए मैं इसको चेंज करने वाला हूँ। तो चेंज करने के लिए तो सामान लगेंगे और वो हॉर्न लगेगा, तो वो घर में है तो मैं लेके आता हूँ। ऑलराइट गाइस, अभी देख सकते हो ये है अपने पास ये दोन। और ये देखो ये बाइक का हॉर्न पहले का, इसको मैंने संभाल के एक जगह पे रख दिया था। और ये देखो इस रेंज से करने वाले, तो पहले करवे लेते हैं। इसको खोलना पड़ेगा ज़्यादा, तो इसको यहाँ से, अरे भाई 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 कहाँ पर घूमेगा, ऊपर भी नहीं। अबे भाई साहब, भाई साहब बहुत टाइट है गाइस, अपने सामने कोई टाइट नहीं चलेगा। भाई थक गया, देखते हैं ये हाथ से। नहीं नहीं नहीं, अभी भी ज़रूरत है इसकी। भाई पूरा पसीना छूट रहा है, इतनी गर्मी कैसे लग रही है यार, आज धूप भी तो नहीं है, फिर भी आज बहुत गर्मी लग रही है आज। खुल जा, हाँ खुल गया, खुल जा रे भाई। और भाई गाइस पसीने से भर जा रहा हूँ मैं। ओ भाई अरे घूम ले भाई, हाथ से भी घूम ले। खुल गया गाइस। ओ क्या गिरा देखो इसका। ओ भाई भाई, ओ भाई इसका ये वाला ये नट बोल्ट यहाँ गिरा, ये देख सकते हो। मेरे ग्लव्स खराब हो गए गाइस, इसको ना खोल लेते हैं ग्लव्स को। यहाँ पर नीचे फेंक दिया, नो मैनर्स। इसको यहाँ पर रख देते हैं अभी। और पहले मेरे को क्या करना है, इसको यहाँ से यहाँ पर कनेक्शन करना है। कैसे करते हैं गाइस, भाई मैं भूल गया यार कैसे करते हैं। अबे भाई मैं भूल गया, रुको कैसे करते हैं मेरे को नहीं पता। अरे भाई कैसे करते हैं इसको, एक सेकेंड गाइस। ये क्या गिरा, इसका साइड लेते हैं, इसको इसके अंदर भेज देते हैं। हाँ ठीक है। और कहाँ गया वो, कहाँ गया, पहले इसको लेते हैं, इसको लेते हैं, यहाँ पर अंदर घुसाते, फिर नट बोल्ट को लेते, ऐसे घुमा देते इसको। ओह भाई मैं तो भाई पीछे का पूरा शर्ट में भिगो गया। और क्या करेंगे, इस रेंच को लेंगे, इसको टाइट कर लेंगे। अबे भाई घुस जा, जल्दी से घुस। अबे यार कहाँ पर घुसते हैं, ये घूमेगा कहाँ पर, ओ नीचे से। अच्छा समझ गया। अबे भाई अभी सेट हो चुका है पूरा। तो अभी इन लोगों को पहले रख के आते हैं गाइस। इनको इसको भी रख देंगे एक अच्छी सी जगह में, रख के आते हैं जल्दी से। मेरा तो पूरा पसीना निकल गया। अब देखते इसको हॉर्न देखते हैं।
ओ भाई फिर से बजाज वाला हॉर्न लगा दिया। तो अभी निकलते हैं गाइस जल्दी से। यार बहुत मेरा पूरा पीछे का शर्ट गीला हो गया। अभी चलते हैं भाई जल्दी से बाहर को। अबे क्या हुआ? अबे भाई क्या हो रहा है? ओके अभी इस साइड को ही जाते हैं गाइस। तो भाई सामने जैम लगाया गाइस, भाई साहब सामने जैम लगा है। अब क्या करें? अबे भाई एक काम करते हैं, उस साइड दाई साइड से जाएंगे। सिट बे हट, ये जैम भी अभी लगना था। चलो इधर से चल लेते हैं अभी। अरे भाई गाड़ी क्यों पकड़नी है स्पीड? अबे भाई क्या हुआ? अरे यार गाड़ी बंद हो जा रही है यार। चलते। अरे भाई हॉर्न थोड़ा सा कैसा लो टाइप लग रहा है, क्योंकि भाई पहले का हॉर्न था थोड़ा सा लाउडली, अभी का हॉर्न जो लगाया हुआ ये बजाज का हॉर्न तो थोड़ा सा कम लाउड ही होगा, क्योंकि ये तो यार क्या ही बता। अरे यार ऑलराइट गाइस अभी चलते हैं जल्दी से। डाइपोर बाइक हट, अभी खींचते हैं गाइस। है ऐसा लग रहा है कि गाइस जो पानी गाड़ी में तेल नहीं है यार, क्योंकि ऐसे झटके मार मार के चल रही है। तो अबे यार क्या हो रहा है, क्या हो रहा है? हाँ यार सीरियसली तेल नहीं है यार। अबे यार हटो यार बकरी। बच्चे क्या कर रहे हैं? यार ये देखो यार, इनका अलग ही सीन चल रहा है कि अबे यार क्या हुआ? अरे बंद हो गया यार, सीरियसली तेल नहीं है यार। अब क्या करूं? अबे यार सीरियसली तेल नहीं है। अबे भाई यह पड़ी ख़त्म होना था। अरे भाई सीरियसली तेल नहीं है, देखो यार। हट बे, एक बूंद भी नहीं है गाइस। यार ये क्या हो गया, सीन हो गया यार सीरियसली यार। एक थोड़ा सा भी तेल नहीं बचा भाई। अब क्या करूं यार यहाँ से? अबे यार पहले से सोचने चली चाहिए था यार, फिर भी यार मैंने इग्नोर किया। हट, अब क्या करें यार, मेरी माँ स्टार्ट हो जा यार। सीरियसली गया है। एक काम करते हैं, इसको ना थोड़ा सा लेटा लेते हैं, एक देखते हैं यार फिर स्टार्ट होती है कि नहीं। ओके कोई बात नहीं, तुम्हारे भाई के पास बहुत जुगाड़ है। तुम्हारे भाई ने वहाँ से पेट्रोल ले रखा था, तो टेंशन की कोई बात नहीं। देखो भाई पूरा तेल खरीद के रखा था, तो तुम लोगों के साथ एक छोटा सा प्रैंक करने वाला था यार। तो अबे साले कौन है ये लोग? तो फिर भी यार, तो अभी इस पेट्रोल को डालने वाले हैं, फिर से लेने वाली है मेरी जान। वाह क्या सीन है। ले यार, तेरे को ही देने पड़ेंगे। तो पहले इसका ये खोल लेते और इसको खा लेगा मेरी जान। काले काले, तेरे को भूख लगी है ना? काले काले। एक बूंद नहीं बचना चाहिए गाइस, क्योंकि यार पेट्रोल का महंगी कीमत देख के हमारी जान निकल जा रही है। शाबाश बेटा। तो अभी इसको बंद कर लेते।
तो पेट्रोल रखना ज़रूरी है। अभी इसको ओवरटेक देंगे तो यार मैं खुद ही सुसाइड हो जाऊंगा, सोसाइटी में शहीद हो जाऊंगा। फिर भी यार दे देते हैं। ओके, बोलेरो आया। ओके, ओके, हटो हटो हटो। अबे भाई बस कहाँ पर घसीट दिया था। ओके, ये ओके, वो इस साइड से जाएंगे, अभी उधर नहीं जाएंगे। ओके, उधर जाएंगे तो बहुत दूर चले जाएंगे गाइस, क्योंकि वहाँ से सीधा हाईवे है और तुम्हारा भाई यहाँ से जाएगा। मज़े अलग आ रहे हैं गाइस आज के ब्लॉग में। थोड़ा सा सुहाना मौसम भी है। सिर्फ खींचेंगे और कुछ नहीं। ओके, तो पापा की बड़ी चला रही है अभी गाड़ी। ओके ओके, मज़ा आ रहा है। पापा की बढ़िया रिएक्शन दे रही है। ओके, यहाँ पे से कैसे निकलूँगा? ओके, तो गड्ढे गड्ढे से खंडर खंडर से टाइप रोड आ रहे गाइस। ओके ओके ओके, अरे यार हिल गया पूरा हिल गया मैं। ऐसे तो नहीं होता है। ओ, यहाँ पर फिर से यहाँ पर आ गए। ओके ठीक है, मैं ऐसे भी अंदाज में बहुत गलत जगह चला गया था। तो अरे हटो अंकल, किधर देख रहे हो? भाई साहब अंकल जी बहुत मज़े में चल रहे हैं। हॉर्न ज़्यादा देते हैं क्योंकि गाइस थोड़ा सा डर लगता है यार, कहीं से कोई वाहन निकल गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी, इसलिए हॉर्न थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, इसलिए हॉर्न देते हैं अपन। ओके, अभी डाई को लेंगे। देखो भाई सामने KTM वाला। तो अरे अंकल ऐसे कोई निकलते हैं? ओके अरे यार बारिश बहुत फिर हो गए तो
वीडियो एंड करना पड़ेगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। मेरे हर चैनल का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलने के लिए सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।